ये क्या कर रहा तुम लोग? कुछ नहीं। ए दिखता, ए बदमाश। नाम है टाइगर, इसका नाम है टॉफी। टच करो इसमें। टाइगर टॉफी। अरे अरे वैसे इसके ऊपर क्या कर रहे तोरा आदत ठीक नहीं है तो आराम से न बोले के चाहिए। ए बाबू देखो भौभो आया, देखो चलो पकड़ने भौभो। चलो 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 पिलाओ पिलाओ उसको। कहाँ कहाँ खड़ा है खाने वाला में? देख लो रे सब इधर, कुछ बोलो। थोड़ा पीते चले तो हटाओ यहाँ हटाओ। पैसा दो है वो। हाँ हाँ 100 रुपया। देखो तो पीछे में भाग रहा, रुको। घर लगता ये लो ये